रमेश जी, कैसे हो जी आप? आजकल टाइम नहीं मिल रहा है क्या आपको बात करने का? ना ढंग से कभी बात करते हो हमसे, ना कॉल करते हो। आखिर ये चल क्या रहा है? लगता है कि कोई और मिल गया है आपको, इसलिए ना हमसे बात ना मैसेज, कुछ भी नहीं। अचानक से इतना चेंज कैसे हो गए हो आप मिस्टर रमेश जी? कितना मिस करते हैं आपको।